घर को जाउछु अजाई घर को जाउछ आम घरे एते बड़ भंडारी अछि मु जानि नथिली हमरो दरकार नै ना छाड़ छाड़े कोइली ना ओला छाड़ जा पड़ा मोर सासू माँ आउ एटा मो ससुर हेलो एवरीवन स्वागत करछि आपण मानको समस्त एक नुआ वीडियो रे आज आम बाहर छु आयशा रो बापा माँ घर को जाउछु आउ पाग बहुत बढ़िया है सुंदर है आयशा ओरियो जाकि आगरे गाड़ी रे बस पड़े देखो माँ पु आगरे जाकि बस पड़े गाड़ी रे देखो माँ पु आगरे बस पड़ी कुआडे बाहर एटा कुआडे जाउछ कुआडे बाहरी छ हमें अजय घर को जाउछु अजय घर को जाउछ ओहो और एटा रख दे आज हूँ संडे आउ काली की हमर दिवाली छुट्टी अच्छी तो आम आज प्लान कलु टे जीवा मम्मी बाबा घर को बुलिकी आसवा टे ओरियो को सांगे नहीं जावा सी भी घरे बोर हो प्राय टाइम एकुटिया रहे तो सेठी गले तार अजाई को देखाई तार आ गोटे भाई भौणी अच्छा मैक्स और नटी आपण के वीडियो रे मैक्स नटी बाबा मम्मी को इंट्रोड्यूस करेबू तो नेक्स्ट वीडियो शेयर रहिबो तो स्टे ट्यून आउ यांको टिके देखो पूरा सज बाज ही एस्थेटिक लुक घर को जीवे बोल नहीं आ सी तो पूरा सरदा ना जीव बोली कि खाली डिया मारुच पापा जल्दी गाड़ी स्टार्ट करो जीवा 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 ओरियो जीवा बसिबा स्टाइल टी देखो सर बसिबा स्टाइल कुआडे जाउछ हैं ओ चलो जीवा एबे आम एबे आसिक पहुँचलु प्राय 45 मिनिट्स लगिला आमको सुंदरपदारू भरतपुर आगु जिते बड़े मम्मी बाबा महावीर नगर में रोते तो आमको बोधे 15-20 मिनिट लगुला नहीं कि 15-20 मिनिट पहुँची जाऊँ बट एबे जेहेतु भरतपुर शिफ्ट गले तो आमको प्राय 45 मिनिट्स लगी जाए एनीवेज आम एबे आसिक पहुँचलु ओरियो कुआडे आसिचु गाड़ी चेक कर और 2 दिन रो सामान ओरियो आ ओरी जा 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 मामू डाक्टर जा हे कोण जा कोण जा कोण जा ओरियो नोटिस लगी उच ए ओरियो डाकुची परा ओरियो कमिया ओरियो हे सेड जा से दौड़ी पड़े ये चलो से के धाइला मो पाटा पड़ले अच्छा आम घर आ 2 जन मेंबर को देखा करे दूच एटा होची मैक्स आउ ये होची नटी नटी कौन कछु एटा होची पुओ आ ये होची झियो आ गोटे एटा ये होची हमर ओरियो ओरियो आसीची ता भाई भौणी मन को देखा करी ओरियो रो भी छुट्टी है तो आसी अजाई घर को मैक्स नटी को देखा करने तो एमनकर एबे ग्रूमिंग सेशन चलची आमर प्रोफेशनल बार्बर देखो
ଏବେ ତାଙ୍କର ଚୁଟି କଟା ହେଉଛି ମ୍ୟାକ୍ସ ଆଉ ନଟିର ଚୁଟି କଟା ହେବ ଏମାନେ କ'ଣ ଦେଖେଇବେ ଭଲ କି ଦେଖେଇବେ ଓ ଆମର ମ୍ୟାକ୍ସ ବହୁତ ହ୍ୟାଣ୍ଡସମ୍ ନାଇଁ କି तो जदि आप जानी ना एटा को ब्रीड मु कहीदिए कि दुई जन होचंती कौन एटा कॉकर स्पेनियल किंतु मैक्स होची अमेरिकन कॉकर स्पेनियल आउ नटी होची इंडियन कॉकर स्पेनियल तो डिफरेंस एटा जे एटा टिके फॉरेन वाला एटा इंडियन वाला किंतु दुई जन होचंती प्योर ब्रीड न खाली जस्ट डिफरेंस जे ये होची अमेरिकन आ ये होची इंडियन आ से तो हमर पग आ से होची चाइनीज एटा अमेरिकन एटा इंडियन आ से होची चाइनीज मैक्स ओने चीज धरिबो कैमरा को मैक्स कोन कहू मैक्स डू ओरियो ओरियो खाना गेला खबर गेला करिया पई कुछ यार टिके टिके ब्लैक रे ए देखो मुंह गुडा टिके टिके व्हाइट एटा सब व्हाइट तो ये ब्लैक और टिके टिके व्हाइट मिक्स अच्छे आमर पुओ ये देख ता संगे लगी है कौन है कौन कौच यार भी चुटी केते लंबा केते लंबा जा हो केमते चुपचाप है कि देखौ ना बहुत दुष्ट नहीं बहुत उत्पातिया एटा बोधे खाली आयशा को डरी की देखौ हाँ बाड़ी रखा है बाड़ी को देखे कि डरी की चुपचाप देखौ नहले एटा जमा भद्र नु अच्छा मैक्स गिव मी हाई फाइव दे वेरी बहुत शांत थिला किंतु मोर बागर परे से दुष्ट हो उधत हो जाउछ कहा कथा मानु नहीं किंतु ये शांत सिस्टम ये हमार शांत सिस्टम झील पर घर झील लोक कथा होते आसिक शुण देखना ओडियो गोटे छुआ बेल अभ्यास जे एमती हाथ को चुबे चुबे खेल तार एमती चुबेले तार टाइम पास एटा नहीं एमती गला है सी जहाँ हो से जहाँ भी आंगुठी चुबू आ ये दुई जन को भी उद्धत नहीं दुई जन को बहुत उद्धत बहुत बदमाश आगु नुआ नुआ छोट थिला जिते दुई जन को डरुला मैक्स और नटी को एवं किंतु से मन को डरुच एड़गिटे ट्रिम करा नहीं पैंचे काटला पर ट्रिम करा बाप रे केते छुट्टी एते छुट्टी जेटा जाम हो जाउछ नहीं पुणे टिके क्लीन करके फेर कराबो केते छुट्टी छुट्टी पूरा भर्ती चुपचाप बस से बड़ कथा से राज्य आसीगला माने बदमाश स्टार्ट हो जाए सॉरी देखा देखा आंखें बंद कर जो ऑन हो चुके
ତାକୁ ଏବେ ଶୋଇକି ଆମେ କାଟୁଛୁ। ଏତେ ଚୁଟି ହେଇଯାଇଛି ଆଉ ଜଟ ହେଇଯାଇଛି, କେୟାରଫୁଲି କାଟିବାକୁ ପଡୁଛି ନାଇଁ କି? କେତେବେଳେ ଚମଡ଼ାରେ କାଟିକି ଗଲେ ଅସୁବିଧା। ପୁରା ଘଞ୍ଚ ଏ ବାପରେ, କଇଁଚି ବି ପାଉନଥିବ। ଚମଡ଼ା ସହିତ ଲାଗିଛି। ଦେଖ ଦେଖିକି କାଟ। ଓରିଓ ହେଲା ମୋ ପୁଅ, ତୁ ମୋ ପୁଅ ନୁହଁ। ଯା ପଳା, ଯା ପଳା, ତୁ ମୋ ପୁଅ ନୁହଁ। ନାଇଁ ମତେ ଗେଲ ଦରକାର ନାହିଁ। ତୁ ବହୁତ ଦୁଷ୍ଟ ହଉଛୁ, ମୋ ମାମି ବାବାକୁ ବହୁତ ତୁ ହଇରାଣ କରୁଛୁ। ନେବାକୁ ଚେଷ୍ଟା କରୁଛି। କାହିଁକି ଗେଲ କରିବି? ନା ମୋର ଦରକାର ନାହିଁ। ନା ଛାଡ, ଛାଡେ କହିଲି ନା। ଓଲା ଛାଡ, ଯା ପଳା, ଯା ପଳା। ମୁଁ କରିବିନି ଆଉ, ମୁଁ ନଟିର କରିବି। ତୋର ଆଉ ଚୁଟି କାଟିବିନି। ତୁ କାହିଁ ହଇରାଣ କରୁଛୁ ନା, ଆଉ କାହିଁକି ହଇରାଣ କରୁଛୁ? ମୁଁ କାଟିବିନି, ତୋର କାଟିବିନି। ଆ ନଟି ଆ, ତୋର କାଟିଦେବି। ଆ ନଟି ଆ, ନଟି ଆ, ତୋର କାଟିବି। ଆ ସେ ଦୁଷ୍ଟ ହଉଛି। ଓଲା ତୁ ଓଲା, ନଟି ଆସିବ। ଆ ନଟି ଆ, ତୋର କାଟିବି। ଆ କଣ ହଉଛ ନଟି ଆ, ତୋର କାଟିବି। ନଟି ଆ, ନାଇଁ ନାଇଁ ତୁ ଦୁଷ୍ଟ ହଉଛୁ। ତୁ ଛାଡ, ଛାଡ, ତୁ ବହୁତ ଦୁଷ୍ଟ ହଉଛୁ। କଥା ମାନୁ, ମୋର ଦରକାର ନାହିଁ ପୁଅ। ମୋ ଝିଅ ଭଲ। ये तो मामू पाखरे गेल होछि। मैक्स रो चुटी बंधा होछि। माने तू जंती एना बसौछु टी आंसु जे करछु तते से तेल मारुछि से जिंस नाही त मु ताको जदे हेक भी कहबी से मु से खेली मु से बाप मु ताको खेली एडा ता कानो को चुटी बंधाइ छै नै। फाइनली मैक्स रो हेयर कट सरला। एति चुटी गदा हिच पुणे आउरी अछि आउ टिके काली हेबो पुणी कहार हेबो कि नटीर हेबो। केते टाइम लागिला? 2-3 घंटा 3 घंटा खंडे लागिला एति चुटी पे। मंगलू मंगलू तोर भी चुटी कटा हेबो कि? नटी आज ब्रेकफास्ट रही चितौ एटा कोन रे बनाई छी? कोन रे बनाई छी? बिरी डाली रे बिरी आउ कोन सेटा मम्मी कोन रे बनाई छी एटा? बिरी चावल। हां खाली बिरी चावल। अदा छुचा आउ ये अदा पूरा आउ नडिया। एबे नटीर चुटी कटा चली काली मैक्स रो संध्या रे सरी गला तार तो एटलीस्ट 2-3 घंटा लगी गला नहीं कि कल संध्या रे तार सरला आज सकाळू नटीर आराम हिच कियार के दे आउ 2-3 घंटा यार बहुत आम घरे एते बड़ भंडारी अछि मु जानि नथिली नहीं कि तापरे तमर छुटी कटा तापरे मोर कटाबो तापरे कोन अवस्था हो के जाने तो टकलू कर छाड़ी देबो बोले छुट्टी कटी जीवो कोतला जीवी कोतला ना अपॉइंटमेंट नंबर अछि बिना अपॉइंटमेंट रे केमति जीवी तो कथा हो ना आज दिवाली सब एंजॉय करते आमे आम पर थोड़ी की पचार तो आगो काली में कहि दबो ये पूरा शांत है पूरा सुंदर करी फ्लैट ही सुई पड़ी कोड़ रे मुंड रखी फ्लैट ही सुई जेंती कहबी सब देखियो भद्र छुआ तो
ये एपटे से देखु नटी नटी कौन चलती देख मैक्स नटीर सरला एबे ओरियो चालू ओरियो भी टिके ट्रिम करा तार बेसी छुट्टी नहीं फिर भी टिके ट्रिम कराई नहीं पांडलू ओरियो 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 सरी गला कि तोर सरला छुट्टी काटला परे टिके टिके खाली ब्रश मारद जहाँ थी देह छुट्टी झड़ी नहीं कि खाली एमती टिके ब्रश यूज करेंगे छुट्टी कटा सरला परे खाली देह टिके बुले दे जहाँ थी बाहर जो ठीक है ओरियो सरला जदि डॉग ग्रूमिंग करार अच्छी किसी न एमतिया ट्रिमरटे दरकार आउ एमती कैंचीटे आउ एमती ब्रश ए ब्रश खाली देहरे जहाँ छुट्टी थो लास्ट ब्रश बुलेकी बाहर करदो ये एटा जदि बाहर करेब किसी ना भी 1000-1500 नहीं जाऊ नहीं नबनी बाहर करेले 2000 हाँ 2000-3000 नहीं जाऊँ आजिकल बाबा आमर टिके प्लांट आउ पशु पक्षी एटा सबूर टिके बेसी तांकर शौक एटा सब आरंभ रू अच्छे तो देखिपे बालकनी रे पूरा फुल एमती सब प्लांट रो कलेक्शन अच्छे सब प्रकार वेराइटी गछ बालकनी गछ पूरा फुल सब नुआ प्लांट्स गुड़ाक बालकनी रे एमती बसिकी बढ़िया लगे बसले बढ़िया लगे प्लांट्स गुड़ा सब अच्छे बोलिकी आउरी भितर सब एक्वारियम चढ़ई गुड़ा अच्छा आउ मैक्स नटी को तो देखले गाधुआ सरीगला एवं पुछापुछी होची पुछापुछी हम जे तापाई भी केते झंझट नहीं अरियो से बालकनी बंद था है टे खरा बाजू सुखी जो खरा रे टे बसु ए कोना कोना रे पसी जो न तो ताको खरा रे छाड़ी दे छ बालकनी रे से कोन होउछ देखो दौड़ी बुल खुला जगह पाइला मन तो तार मजा आ देखीदेला मत ठिया बोले से गाधे सारा तो ताकू खरारे सुखी बोलिकी बालकनी रे छड़ा देखुची मु अच्छी बोली जानी पार्छु बोधे झरका आड़ देखुची
ତାକୁ ଦେଖାଯିବନି ଏପଟେ କଳା ସାମ୍ନା ପଟେ କଳା ଥିବ କିନ୍ତୁ ଜାଣୁଛି ମୁଁ ଏପଟେ ଅଛି ବୋଲି। ବାବା ଆମର ଆଉ ଦୁଇଟା ଚଢ଼େଇ ଆଣିଛନ୍ତି। ଏଇଟା ହେଉଛି ବେଙ୍ଗୁଲି ପ୍ରିନ୍ସ, ଏଇଠି ଦୁଇଟା ଅଛି। ଏମାନେ ନଥିଲେ, ଏଇଟା ନୂଆରେ ଆସିଛି। ଓଇ ଓଇ ଏଟାକୁ କୁହନ୍ତି ବେଙ୍ଗୁଲି ପ୍ରିନ୍ସ। ବଡ଼ ଏକ୍ୱାରିୟମ୍ ଟେ। ଏଟା ଛୋଟ ମାଛ ଗୁଡ଼ା କ'ଣ କି ନା ଏମାନଙ୍କର ଅଛି ନା କ'ଣ ଏଟା ଟେଟ୍ରା ବିଟ୍ସ। ଆଉ ଏଟା ଏଟା କ୍ରୋକୋଡାଇଲ୍ ଫିସ୍। এটা ଗୋଟେ ନୂଆ ମାଛ ଆସିଛି କି ଛୋଟଟା ଗୁଡ଼ା? ଏଇଟା ଥିଲା କି? କୋଉଟା ଜେବ୍ରା ଫିସ୍? ଏଇଟା ଆଉ ଏଇଗୁଡ଼ା ହେଲା ଜେବ୍ରା। ସେ ତଳେ ଗୋଟେ ଅଲଗା ପ୍ରକାର ଗୁଡ଼ା ଅଛନ୍ତି। ତଳ ଗୁଡ଼ା କ'ଣ? ଆରେ ଇଏ କ'ଣ ହଉଛି ତା ମୁହଁକୁ ତାର କାମ କ'ଣ କି? ସେ ଶିଉଳି ସଫା କରେ, ଏସବୁ ଶିଉଳି ସଫା ରଖୁଛି ସେ। ତ ଇଏ म्यूनिसिपालिटी वर्कर एटा सब गंधिया करती। तो ये होचंती मोर सासू माँ आउ एटा मो ससुर माने आयसांकर बापा आटा माँ आउ मो माँ बापा भी आसछंती। आयशा से एपटे ओडियो को धरिकी बाहरले आयशा जाउची बोली आयशा नानी कांदुचंती कोडे आपन तो हसुचंती। एटा सब दिवाली पे सजाई दुईटा खाली आगे बाहर ठीक गेट खोलो।